नमस्कार दोस्तों। आज मैं जगमोहन सचदेवा आपको बताऊंगा किस तरह से करते हैं नोज रिलेटेड प्रॉब्लम का इलाज। किसी का नाक ब्लॉक रहता है तो किसी का नाक बहता रहता है, किसी को छींके बहुत आती हैं तो कोई खराटे बहुत मारता है। तो किस तरह से करेंगे एक्यूप्रेशर में नोज रिलेटेड प्रॉब्लम का इलाज। तो इसके लिए दोस्तों क्या करना है, 2 स्टार मैग्नेट लेने हैं आपने और इस तरह टेप पर लगाने हैं। और जो आपका अंगूठा है, अंगूठे के सेंटर में इस तरह से ये 2 मैग्नेट लगा देंगे। इसी के साथ में मेथी के दानों को लगाएंगे डॉक्टर टेप पर। और जो आपकी दोनों रिंग फिंगर के मिडिल ज्वाइंट है, ये रिंग फिंगर का जो मिडिल ज्वाइंट है, इसी तरह से राइट हैंड की रिंग फिंगर का जो मिडिल ज्वाइंट है, यहां पे मेथी बांध देंगे और नाक से संबंधित सभी समस्याओं से छुटकारा पाएंगे। नमस्कार।